गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक बार फिर आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल अक्षत एक्सोटिक बर्ड्स में। और आज मैं बहुत ज़्यादा बात करने वाला नहीं हूं, बल्कि कुछ दिखाने वाला हूं। एक्चुअली क्या है, ब्रीडिंग सीजन चालू हो गया है और हम यहां पर एक छोटी सी आइवेरी बना रहे हैं जो छोटे छोटे बच्चों को रखने के लिए होगी। तो आइए देखते हैं।